हाय, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल वंतिका टेक। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। जैसा कि हमने पहले अनुमान लगाया था कि ताउते गुजरात से राजस्थान होता हुआ दिल्ली एनसीआर की तरफ जा सकता है। इसकी रफ्तार बहुत ही तेज है। आंधी तूफान बिजलियों के कड़कते हुए अपने विशाल रुद्र रूप धारण किए हुए आगे बढ़ रहा है। फिलहाल ये राजस्थान में उदयपुर तक पहुंच चुका है और भारी बारिश और तूफान के साथ आगे बढ़ रहा है, जो कि भीलवाड़ा, असिंध, गुलाबपुरा, नासिराबाद, अजमेर, बड़ौदा, अरेन, मालपुरा, जयपुर के पास से होता हुआ साथ में सटे हुए एरिया में बारिश करते हुए अलवर से हरियाणा के कुछ हिस्सों में बारिश करते हुए यूपी में प्रवेश करेगा। अगर इसकी रफ्तार की बात करें तो लगभग 120 से 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार का अनुमान लगाया जा रहा है। वहीं विंड गस्ट लगभग 200 किलोमीटर के आसपास का अनुमान भी साथ में लगाया जा रहा है। ऐसा लग रहा है अगर इसके सामने कुछ भी आएगा तो ये साथ में उड़ाकर बहाकर अपने साथ ले जाने की क्षमता रखता है। इसका प्रभाव आप गोवा, कर्नाटका, केरल और गुजरात के अंदर पहले ही देख चुके हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसके सामने जो कुछ भी आएगा उसका क्या हाल ये कर सकता है। यूपी की बात करें तो खैर, अलीगढ़, खुर्जा, बरेली के आसपास के क्षेत्रों में आंधी तूफान के साथ साथ भारी बारिश की भी आशंका अगले 48 घंटों में लगाई जा सकती है। वहीं अगर बात करें यूपी में मेरठ, मुजफ्फरनगर, बुलंदशहर में भी तेज हवाओं के साथ भारी बारिश देखी जा सकती है। संपूर्ण दिल्ली तथा हरियाणा के कुछ हिस्सों में भी तेज बारिश होने की आशंका अगले 48 घंटों में लगाई जा सकती है, जैसे कि रेवाड़ी, झज्जर, रोहतक, सोनीपत और पानीपत के अंदर तेज बारिश तेज हवाओं के साथ देखने को मिल सकती है। वहीं करनाल, जींद, भिवानी, हिसार में हल्की से मध्यम बारिश का भी अनुमान लगाया जा रहा है तथा राजस्थान में उदयपुर, भीलवाड़ा, अजमेर, जयपुर, अलवर में बहुत तेज बारिश होने की आशंका अगले 24 घंटों में देखी जा सकती है। साथ में तेज हवाओं का आप कह सकते हैं कि तूफान का भी इस क्षेत्र के अंदर प्रकोप देखा जा सकता है। वहीं सीकर, लोहारू, चूरू, जोधपुर, पाली, टोंक जैसे क्षेत्र में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना अगले 24 घंटों में लगाई जा रही है। वहीं सभी किसान साथियों से अनुरोध है कि अपनी फसलों की बुआई, सिंचाई व स्प्रे 2 दिन के लिए आप स्थगित करें। अपने क्षेत्र में रखी फसलों तथा मंडियों में रखी फसलों को ढकें और किसी भी खुले एरिया या पेड़ के छांव में नीचे जाने से बचें, क्योंकि मौसम बहुत ही खराब है और बिजलियों का गिरने की संभावना पूर्ण तरीके से लगाई जा सकती है। आज की इस वीडियो में इतना ही। कृषि और मौसम की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई प्रश्न या कोई सुझाव है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से भेज सकते हैं। धन्यवाद।